بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں شمیم بخاری بخاری نیو چینل دے وچ اس وقت ਤੁਹਾਡਾ স্বাগত ਕਰਦਾ ہاں اج نیشنل اپنی پارٹی دی ایک ہنگامی میٹنگ اشتیاق خان جی دی پردان کی ہٹ محمد رمضان ہاں جی دے گھر ویکھے اے گویندن نگر نوترانی روڈ اون ویکھے ہوئی سو تھانوں دس دی اے کہ اے جو میٹنگ کیتی گئی ہے لوک سوال ਆਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਦੀ ਮੱਦੇ ਨਜ਼ਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਆਉਣ ਆਦੀਆਂ ਲੋਕ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਇਹ ਦੌਰਾਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਹੈ ਇਹ ਉਮੀਦਵਾਰ ਆਪਣੇ ਖੜੇ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਆ ਉਸਾਰਤੋਂ ਦਸੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਦਸੀ ਕਿ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਜੋ ਹੈ ਤਮੰਨਾ ਜੀ ਨੂੰ ਉਮੀਦਵਾਨ ਆਰ ਬਣਾਉਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰੀ ਇਤਰਾਸਵਾਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੋਂ ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਥੋਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਜਿਏ ਕਿ ਲਾਈ ਬੁਖਾਰੀ ਨਿਊ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਕਮੈਂਟ ਕਰੋ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜਰੂਰ ਕਰੋ ਔਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਜਰੂਰ ਕਰੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ सबसे पहले तो मैं आपका बिहारी न्यूज चैनल की तरफ से मलेकुल्ला पाठने में आपका स्वागत करता हूँ आपका शुभ नाम क्या है मेरा नाम कृपा शंकर सोनकर एडवोकेट न्यू दिल्ली मैं इंडियन नेशनल पार्टी का गार्जियन भी हूँ और सलाहकार भी हूँ और हम लोगों की पार्टी अनवरत चाहती है कि हर भाई बंदों को लेकर के इस पंजाब में सभी को प्रगति के पथ पे चलाए और मैं पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुजार करता हूँ पंजाब के निवासियों मेरे भाई बहनों नमस्कार वालेकुम कि आप हमारी पार्टियों को भारी बहुमत से जिताएंगे हमारे जो है तेरह सीट में आज हमने दो कैंडिडेट फाइनल कर रहे हैं और उसकी घोषणा हमारे अध्यक्ष महोदय करेंगे और हमारा मैनिफेस्टो भी हम इसको अपलोड करके आप सबके समक्ष लाएंगे और आपसे चाहते हैं कि भारी बहुमत में हमारा जिताएं हमारे कैंडिडेट को और साथ दें और हम आपके हैं तो आप भी हमारे साथ हैं और आप भी हमारे अपने हैं मैं माननीय अपने अध्यक्ष महोदय बिष्ट साहब से एक अनुरोध करूंगा कि कृपया दो शब्द सामने लाएं अपना हाँ। मुझे ये पता है कि आज आपकी पार्टी जो है पंजाब में बहुमत के साथ तो उसके बाद आपकी पार्टी पंजाब के लिए क्या करेगी पंजाब के लिए देखिए हम तो ये देख रहे हैं कि पहली बात तो उड़ता पंजाब उड़ता वो पंजाब जब हमने फिल्म देखी थी तो मुझे बहुत दुख हुआ था कि यहाँ पे लोग ड्रग्स एडिक्टेड हो गए थे और इसी पे डायरेक्टर लोगों ने उनको मसाला मिला उन्होंने फिल्म बनाई और वो सत्य भी थी उसमें मैं पीछे नहीं हट रहा हूँ मैं चाहूँगा कि जो बच्चे यहाँ नशाखोरी में ना आए और ना ही कोई ऐसा काम करें कि उनके माता पिताओं का नाम खराब हो और ना ही अपनी पीढ़ियों को इस दलदल से में डूबने दें उनके माता पिता उनसे भी मैं अपील करता हूँ और मैं मेरा एक मूल मंत्र है कि हम जब आप हमारे हैं तो हम आपके साथ हैं हम आपके हैं और मैं ये चाहता हूँ पंजाब वासियों को मुझे बहुत हर्षोल्लास से ये कहना पड़ रहा है कि हम हर घर घर जा कर के एक बच्चे को सेवा योजन देने के लिए प्रयास करेंगे और उसके लिए जो जितने भी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है प्राइवेट और पी हैं उनसे भी हम वो रिक्वेस्ट करेंगे इफ़ वी वी वोटेड टू सी अगर हम जीत जाते हैं तभी हम कर पाएंगे अगर हमारी सरकार नहीं आती तो यह असंभव हो जाएगा थोड़ा सा लेकिन हम चाहते हैं कि हम हर घर से एक बच्चे को सर्विस उपलब्ध कराएँ और उसके लिए दिन रात हमारी पार्टी प्रयासरत है और हम ये भी चाह रहे हैं कि सेवा योजना अधिकारी ग्राम से ले शहर तक में उनकी पोस्ट क्रिएट होगी वो बैठेंगे हर घर घर से बच्चों का क्वालिफिकेशन देखेंगे और उस हिसाब से प्राइवेट सेक्टर में भी मैं कोशिश करूँगा कि जो उनको छूट गवर्नमेंट देती है जो हमारे सरकार की तरफ से उनको छूट मिलती है वो जो हैं वो भी रिक्रूटमेंट करें और अपना वर्कमैन फोर्स बताएँ और गवर्नमेंट के भी जितने पोस्ट वैकेंट हैं उसको भरने की युद्ध स्तर पे तैयारी होगी तैयारी क्या की ही जाएगी सौ प्रतिशत ये मैं आपसे मेरा वचन है आज आपने पहले बताया कि तो मेंबर चुने हैं पंजाब के लिए वो तो कौन-कौन से चुने हैं अभी हमारी मीटिंग चल रही है और अभी हमारे जैसे ही फाइनल हो जाती है मैं नाम की घोषणा कर दूंगा जो दो कैंडिडेट हमने खगाले हैं जो बहुत ही अच्छे कैंडिडेट हैं और बहुत ही जुझारू नेता हैं और जो समाज को कुछ देने के लिए सक्षम और सामर्थ्यवान हैं समाज के हित में कार्य कर सकते हैं उनका तुरंत नाम हम जो है अभी घोषित कर देंगे तत्पश्चात क्या नाम है आपका मेरा नाम भगत सिंह बिष्ट है मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष नेशनल अपनी पार्टी का हूँ आज मैं पंजाब प्रदेश के अंदर आया हूँ पंजाब प्रदेश के लोगों का जो प्रेम है वह हमें आज पंजाब प्रदेश की धरती पर लेके आया है जिस प्रकार से भगत सिंह जी ने देश की आज़ादी में अपना अहम रोल निभाया और आज जन जन तक बच्चे बच्चे तक उनके नाम को स्वर्ण अक्षरों के साथ में लिखा जाता है और लिया जाता है मैं चाहता हूँ कि मैं भी उनके पद चिन्हों पर चल करके पंजाब ही नहीं पूरे देश के लिए एक मिसाल बनूं और अपने जो हमारे साथ जो जुड़े हुए कार्यकर्ता हैं जो जुड़े हुए युवा हैं जिन युवाओं को आज आवश्यकता है आगे बढ़ने की और जो महत्वाकांक्षी हैं परंतु आर्थिक रूप से कमज़ोर होने की वजह से वो देश की राजनीति में आगे नहीं जा सकते हैं नेशनल अपनी पार्टी उनको आगे ले जाएगी और उन्हें भी वह अवसर प्राप्त होगा जो एक राजनीति क्षेत्र में अपना वर्चस्व बना चुके हैं पैसे के दम पर वह उन लोगों को भी वह अवसर प्राप्त होगा राजनीतिक क्षेत्र में वो आगे बढ़ेंगे ਮੈਂ ਅਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਖਨੌਰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਸਿਕਸਲ ਕੌਮੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਾਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਸਾਡੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕੌਮੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ੍ਰੀ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਸਤ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਵੀਰ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਇਨ ਦਾ ਮੈਂ ਪਿਆ ਪੁੱਤਨ થી ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਸੋ ਮੈਂ ਆਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਅਪਣਾਉਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਹਿੱਤ ਵਾਸਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਅਜ ਤਾਈਂ 77 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਹਿੱਤ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਹੁਣ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਸਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਰਜ਼ਾ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਕਰਜ਼ਾ ਮੁਕਤ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧਾ ਕਰਦਾ ਔਰ ਆਪੀਆਂ ਦੇ ਚੈਨਲ ਦਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਸਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੇ ਹੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪਟਿਆਲਾ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂਗਾ ਸਰਦਾਰ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਵਸਟੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਪਾਰਟੀ ਅੱਜ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਬਣ ਕੇ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਚਰਚਨ ਹੋਰ ਲੱਗਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ